नमस्कार फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर मंजू अग्रवाल आज फिर आपके बीच में एक नई वीडियो के साथ आई हूँ। मेरी जो आज की वीडियो का जो टॉपिक है स्नोरिंग, इट्स कॉजेज़ एंड इट्स प्रिवेंशन। तो जो आज हम इस विषय में चर्चा करेंगे, व्हाट इज़ स्नोरिंग, इसके क्या कारण हैं और इसको हम कैसे रोक सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि स्नोरिंग किसे कहते हैं, खर्राटे किसे कहते हैं। What is snoring? When the tissues in the throat relax enough, they vibrate and may partially obstruct the airway. The more narrowed airway, the more forceful the airflow becomes. अब इसके क्या कारण हैं, क्या कारण हो सकते हैं? माउथ एनाटॉमी, स्मोकिंग, अल्कोहल कंजप्शन, being overweight, and large tonsils, deviated septum, nasal polyps, elongated uvula, seasonal allergies, sinus congestion, respiratory infection or inflammation, food allergies, sensitivities, habit of chronic mouth breathing, sleeping on your back, sleep apnea, etc. तो ये इसके कारण हैं। अब जैसा कि आप इस पिक्चर में देख रहे हो, ये जो पिक्चर है ये हमारी नॉर्मल एनाटॉमी है हमारे माउथ की। ये हमारा बेस ऑफ द टंग है, इधर ये है हमारा सॉफ्ट पैलेट, ये है हमारा एयरवे पैसेज। तो ये हमारी नॉर्मल एनाटॉमी हुई जैसा आपने इस पिक्चर में देखा। अब इसके बाद जो है ये आप दूसरी पिक्चर में देख रहे हो, दूसरी पिक्चर में और आपको आसानी से समझ आ जाएगा। नॉर्मल एयरवे पहला नंबर पे है आपका नेज़ल एयरवे, ये यहाँ से नाक से हम सांस लेते हैं। दूसरा है आपका ओरल एयरवे, मुंह से सांस लेते हैं। तीसरा है हमारा टंग, ये हमारी जुबान है। चौथा है हमारा यूवला और सॉफ्ट पैलेट, ये हमारी जो है हमारी नॉर्मल एनाटॉमी है। जब हम स्नोरिंग करते हैं, ये खर्राटे लेते हैं, ये उस समय की ये आपका पिक्चर है। ये इसमें देख रहे हो, ये हमारा नेज़ल एयरवे है। दूसरा हमारा ये ओरल एयरवे है। तीसरे नंबर पे ये हमारी टंग है। चौथे नंबर पर यूवला और जो ये सॉफ्ट पैलेट है ये इधर कंप्रेस कर रहा है। पाँचवें नंबर पे जो देख रहे हो ये हमारा सॉफ्ट पैलेट फेरेंक्स को ऑब्स्ट्रक्ट कर रहा है, जिससे हमको सांस लेने में जो है दिक्कत आती है और वो खर्राटे शुरू होते हैं। तो ये हमारी जो दूसरे नंबर की आप देख रहे हो, इससे हमारी जो है पता लगता है कि कैसे एयरवे हमारा ऑब्स्ट्रक्ट हुआ सॉफ्ट पैलेट से। अब इसके क्या हम इसको प्रिवेंट कर सकते हैं या इसका क्या हम लोग ट्रीटमेंट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमको जो करना पड़ेगा, लाइफस्टाइल चेंजेस सच एज लूज वेट, डोंट स्मोक, अवॉइड अल्कोहल, ईट ए वेल बैलेंस्ड डाइट कैन बी बेस्ट वे टू स्टॉप स्नोरिंग and could be good for your brain. Treat nasal congestion and take steam inhalation. Eat a light dinner before bed. Avoid eating a lot before bed. Raise up the head of your bed. Breathing through your nose. Clear your sinuses before bed. Do saline or honey gargles. Avoid taking sedatives before bed. Getting enough hours to sleep. Sleep on your side. Do neck exercises. Do tongue exercises including tongue rotation, tongue twisting in and out. Do practice of laughter therapy. Do practice of breathing technique, that is अनुलोम एंड विलोम। ये इसके ट्रीटमेंट है। लेकिन जो सबसे बेस्ट जो हमको जिस साइड से सोना है ये है, जैसा आप इस पिक्चर में देख रहे हो,
तो हमको करवट लेकर के सोना है, पीठ के बल, कमर के बल नहीं हमको सोना है, हमको साइड करवट लेकर के ही सोना है, जैसा कि आप इस पिक्चर में देख रहे हो। द ईजिएस्ट वे टू स्टॉप स्नोरिंग। तो मैंने आपको आज इस विषय में चर्चा करी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी, प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।